आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि प्रातः उठने के बाद और स्नान ध्यान से निवृत्त होकर हमें सबसे पहला कार्य क्या करना चाहिए ताकि हम अपने जीवन को स्वस्थ रख सकें और सुखी रख सकें। देखिए, हमेशा एक बात ध्यान में रखना कि बाजार में सब कुछ मिलता है। जो भौतिक सुख सुविधा के साधन हैं उनकी बाजार में कमी नहीं है। आप यदि पेइंग कैपेसिटी रखते हैं, आप हर सुख सुविधा का साधन बाजार से खरीद सकते हैं, लेकिन आप यह भूल जाते हैं कि यह जो भौतिक साधन है ये हमें आत्मीय शांति, आत्मीय सुख, अंदरूनी सुख और हमें स्वस्थ नहीं रख सकते। स्वस्थ रहने के लिए तो जो प्रकृति हमें कहती है, जो धर्म शास्त्र हमें कहते हैं, जो हमारे ऋषि मुनि कह गए हैं, अपने अनुभवों के आधार पर, अपने शोध के आधार पर हमें उस चीज़ को, उनके वाक्यों को, उनके शब्दों को हमें अपनाना ही पड़ेगा। अब मैं आपको इसके संबंध में क्या बतलाने जा रहा हूँ, इसे आप ध्यान से सुने और कोशिश करें कि आप चाहे जिस धर्म को मानने वाले हो, लेकिन कोशिश करें कि मैं जो बतला रहा हूँ उसे आप एक इंसान की भांति, एक इंसान के रूप में, एक प्राणी के रूप में भगवान खुदा गॉड ने जो हमें बनाया है, हम भी एक क्रिएचर है, एक जीव है, उस रूप में हमें स्वस्थ और सुखी व निरोगी रहने के लिए यह बात माननी है, पूरी सुननी है। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं आपसे यही कहूँगा कि आप चैनल सब्सक्राइब करें और जो मैं आप लोगों के लिए बातें बताता हूँ आप उन्हें पूरा सुने। बात अलग है कि आप उस पर अमल करते हैं नहीं करते हैं। चलो मैं अपनी बात पर आता हूँ। धर्म शास्त्रों में हमारे लिखा है कि ओंकार की ध्वनि और ओंकार ध्वनि का उच्चारण यह हम इंसानों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। ना केवल शारीरिक दृष्टि से, शारीरिक, मानसिक, आर्थिक और ना मालूम कौन कौन सी जो समस्याएं हैं वो सब हमारी दूर होती है। आप खूब अच्छे से जानते हैं, सनातन धर्म को मानने वाले और दूसरे धर्म को मानने वाले भी बहुत अच्छी से जानते हैं कि ओंकार जो शब्द है, ओंकार ध्वनि है, वह अ, उ, म इन 3 अक्षरों से मिलकर बनी है। यदि हम प्रातः स्नान करने के बाद
पद्मासन लगाकर, अर्ध पद्मासन लगाकर, सुखासन लगाकर, या जो भी कोई आप आसन आसानी से साध सकते हैं, चाहे वह वज्रासन हो या अन्य और कोई आसन हो, आप उस आसन में बैठे, नॉर्थ फेसिंग हो, उत्तर की तरफ अपना मुख रखे। आसन ये जो अपने शरीर से लगाया है, पद्मासन, अर्ध पद्मासन, वज्रासन या सुखासन, उसके साथ साथ आप जमीन पर भी यदि कुछ आसन या कोई ऊनी आसन रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उसके बाद में ओंकार की यह ध्वनि आप कम से कम 5 बार, 7 बार, 11 बार, 21 बार या अपना एक निश्चित समय बना ले कि मैं 2 मिनट के लिए बोलूँगा, 5 मिनट या 10 मिनट के लिए बोलूँगा, आप बोलिए। आप ओंकार की ध्वनि को जोर से भी बोल सकते हैं, यानी कि जिसे बोलने पर आसपास के दूसरे लोग सुन सकें। आप उसे धीरे धीरे भी बोल सकते हैं और आप इसकी एक माला जपते हुए भी इस ध्वनि का उच्चारण कर सकते हैं। अगर हम ओंकार की ध्वनि निकालते हैं, उच्चारण करते हैं, तो ऐसी स्थिति में हमें क्या होगा, फायदा इससे क्या मिलेगा? ध्यान रखिए, पूरे शरीर में एक वाइब्रेशन पैदा होता है इससे। जो नेगेटिविटी है वह हमारे शरीर से बाहर निकलती है और जो बैड एलिमेंट्स हमारी बॉडी में हैं वो बैड एलिमेंट्स नियंत्रित रहते हैं। और एक समय ऐसा आता है कि हमारी बॉडी में बैड एलिमेंट्स नाम की कोई चीज़ भी नहीं होती है। यदि आपकी दिल की धड़कन अनियमित है तो वे दिल की धड़कन संतुलित रहती है। अगर आपका ब्लड प्रेशर इरेगुलर है तो वह रेगुलर हो जाता है। किसी भी प्रकार का मानसिक तनाव है आपको, कोई भी मेंटल डिजीज़ है, साइकियाट्रिस्ट के पास में आप जाते हैं तो धीरे धीरे आप इस रोग से भी मुक्त होने लग जाते हैं। आप में जो वर्किंग पावर है उसमें वृद्धि होती है। हमेशा ध्यान रखिएगा कि इन तमाम फायदों को प्राप्त करने के लिए आपको ओंकार ध्वनि का उच्चारण पवित्रता के साथ में और एक विश्वास रखते हुए करना है, प्रयोगात्मक रूप से। मैंने पहले भी कई बार अपने कई एपिसोड्स में इस बात का जिक्र किया है कि हमें कभी भी एक्सपेरिमेंट ऐसी आध्यात्मिक, धार्मिक और प्रकृति से जुड़ी हुई जो प्राकृतिक बातें हैं उनके साथ में नहीं करना चाहिए। मान लो मेरा विश्वास नहीं है तो कोई बात नहीं है, किसने कह दिया कि नहीं साहब आपको तो ओंकार ध्वनि का उच्चारण करना ही पड़ेगा। विश्वास नहीं है मत कीजिए। लेकिन अगर आपको रत्ती भर भी यानी कि 0.0000001% भी अगर आपको इसमें विश्वास है, आप विश्वास करके देखिएगा और उसके बाद में ये देखिएगा कि आपके लंग्स भी मजबूत होंगे, आपके लीवर भी मजबूत होगा,
आपका जो श्वास प्रश्वास लेने की जो शक्ति है वह भी मजबूत होगी। आप अगर अस्थमा पेशेंट है तो वह भी ठीक होगा। आप यदि गले से परेशान हैं तो वह भी ठीक होगा। नींद कम आती है वह भी आने लग जाएगी। अगर बार बार दिन में चक्कर आते हैं तो वो भी ठीक हो जाएंगे। आप पहले 1-2 घंटे काम करने पर थक जाते थे, धीरे धीरे ओंकार ध्वनि का उच्चारण करने पर आप पाएंगे कि फिर आप 5-7 घंटे तक भी नहीं थक पाते हैं। और एक समय ऐसा भी आ सकता है कि आप यह कह सकते हैं कि मुझे सुबह से शाम तक काम करवा लीजिएगा, मैं कदापि नहीं थकूंगा। हर उम्र वर्ग के व्यक्ति इस ओंकार ध्वनि का उच्चारण कर सकते हैं, अपने आप को स्वस्थ निरोगी रख सकते हैं और सुख शांति से अपना जीवन यापन कर सकते हैं। शेष प्रभु इच्छा है। जय श्री कृष्ण।